खेकडा काय हो दीवार पे देखील खेकडा कितना पानी की मकड़ी है। अरे झरने में ये लिखा हुआ दिख रहा है हमारा इधर में एक ये अभी लिखा हुआ है इधर जाके मेहनत वेस्ट हो रही है। इधर से आने का बोला वो जा रहा हाथी पहाड़। ये नदी वो है जो वहाँ पे हाथी पहाड़ के बीच में जाके जुड़ रही है। चढ़ना कहाँ से आप बोले? वापस उधर से आने से यहीं से चढ़ जाओ। इस जगह पे तुम खड़े थे याद है ना? सामने प्लेन था, नदी कहाँ से क्रॉस करे अपन? वो बहुत आ गया होता तो वहाँ से उसको वहाँ से भी पथरी मिलने अपने अपने फिर पहले इधर तो नॉर्थ ईस्ट याद रखो ठीक है। नॉर्थ ईस्ट इधर रुके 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 जाना नहीं हम एक बात तो और करें कि वो बच्चे की वो छोड़ो यार, एक छोटी की बच्चे की और इसीलिए वो एक जगह पे है बच्चे की वजह। जन्नत में आ गए ना।
और अपन फोन पे करेंगे। हवा भी एक नंबर आ रही है। अपन फोन पे फटाफट लग रहा है, वहाँ पर फादर से रुकना नहीं अपने को। फेंकते जाओ इधर। आगे बोलते हैं ये फादर से लग रहा है, फटाफट ले। हाँ अरे ऐसे ना आगे क्या नहीं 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 फिर आएंगे ना, इधर ही आएंगे, तकलीफ देंगे। बहुत बड़ा बिच्छू है और डेंजर दिख रहा है। लेकिन मसला उसका जैसा मारना नहीं का मसला, मारने का मसला वैसा सब बिच्छू। अरे वो काट लेगा ना। नहीं छोड़ दो उसको। हर्षद अपन खाना खाएंगे यहाँ। अच्छा ये उसका इलाका है, यहाँ मारना नहीं का मसला है। अगर जंगल में है तो मार नहीं सकते। मैंने पहले पत्थर पैसे उठाए तो दिख गया। बड़ा पत्थर है, दड़ बोल के उठाना, वो पत्थर को पहले देख लें। तुमको बोल रहा था मैं ऐसे ये इलाके में करने का। नहीं झाड़ है, हवा रुक रही है, ब्लॉक पकड़ो बॉल को। अरे रुक नहीं रहा।